बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू गुल फूड सीक्रेट। फ्रेंड्स, आज हमारे किचन में बन रहे हैं गुड़ वाले चावल, जो कि बहुत मज़े के बनते हैं, बहुत ही जूसी होते हैं और ये बहुत आसानी से बन जाते हैं। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच किया करें। बहुत ही छोटी सी मैं वीडियो बनाकर भेजती हूँ, आप प्लीज़ फुल वॉच किया करें। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आज की रेसिपी मैं स्टार्ट करती हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है गुड़। ये तकरीबन 1.5 कप के करीब गुड़ है और इसके अंदर मैंने 1 गिलास पानी का ऐड कर दिया है। अब मैं इसे मेल्ट चूल्हे पे हल्की आंच पे रख दूँगी ताकि जो गुड़ है वो मेल्ट हो जाए। मुझे 2 गिलास पानी के चाहिए, गुड़ वाले पानी के चाहिए, क्योंकि मैंने 1 गिलास जो है वो चावलों का निकाला है। तो ये देखें, गुड़ जो है वो अच्छे से मेल्ट हो चुका है, बिल्कुल भी इसके अंदर अब गुड़ नहीं रहा है। अब मैं इस गुड़ के पानी को जो है वो छान लूँगी ताकि गुड़ के अंदर जो ज़र्रात वगैरह है वो निकल जाएँ। तो अब हम स्टार्ट करते हैं आगे अगला प्रोसेस। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ कप जो है वो देसी घी लिया है, आप ऑयल भी ले सकते हैं। देसी घी से इसका फ्लेवर जो है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी आता है। तो अब मैं इसके अंदर 3 अदद जो है वो छोटी इलायची ऐड करूँगी। हरी इलायचियाँ भी इसे कहते हैं। और इलायचियों को थोड़ा-सा मैं तड़का लूँगी, इनकी फ्राई कर लूँगी। अब मैं इसके अंदर ऑयल के अंदर जो है वो 2 गिलास जो मैंने गुड़ वाला पानी बनाया है वो ऐड कर दूँगी। गुड़ वाले पानी के मैं 2 गिलास में इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और इसे मैं पकने के लिए रख दूँगी ताकि पानी के अंदर जो है वो जोश आना स्टार्ट हो जाए, यानी कि ये उबाइल होना शुरू हो जाए। जब ये उबाइल होना स्टार्ट हो जाएगा तो मैं फिर इसके अंदर चावल ऐड करूँगी। तो ये देखिए, पानी जो है वो हमारा उबाइल होना स्टार्ट हो गया। तो मैंने इसके अंदर थोड़ा-सा जो है कोकोनट उसे कद्दूकस करके ऐड कर दिया है ताकि चावल और ज़्यादा मज़ेदार बने। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना यूज़ करें। यहाँ पे मैंने 1 गिलास चावल लिया था, इसे मैंने 15 मिनट पहले चावलों को भिगो के रख दिया था, ये 1 गिलास है। 2 गिलास मैंने गुड़ वाला पानी लिया, उसके अंदर 1 गिलास मैंने चावलों के ऐड किए हैं। हल्के हाथों से आप चावलों को मिक्स करें और मैं अब इसे ढाँप कर पकाऊँगी ताकि चावल हमारे पक जाएँ और पानी जो है वो खुश्क हो जाए। दरमियान में मैं चावलों को देख लूँगी कि हमारा पानी कितना खुश्क हो गया है और चावल पके हैं कि नहीं। तो ये देखिए, चावल अभी कच्चे हैं और पानी भी जो है वो हमारा अभी खुश्क नहीं हुआ है। तो मैं इसे दोबारा ढाँप दूँगी और इसे पकने दूँगी मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए, पानी हमारा ऑलमोस्ट जो है वो खुश्क हो चुका है। और अब मैं इसको, चावल भी हमारे तकरीबन पक चुके हैं। अब मैं इसे दम पे लगा दूँगी। तो यहाँ पे मैंने दम पे इसे रख दिया है। 2 मिनट के लिए मैं हाई फ्लेम पे दम दूँगी और 10 मिनट के लिए मैं इसे लो फ्लेम पे मैंने इसे दम दिया है। तो ये देखिए, चावल जो हैं वो बिल्कुल 10 मिनट के दम के अंदर चावल जो हैं वो बिल्कुल हमारे पक चुके हैं और बहुत ही मज़ेदार चावल जो हैं वो तैयार हुए हैं, जूसी-जूसी से। तो अब मैं थोड़ा-सा जो है कोकोनट मैंने और कद्दूकस किया हुआ है, मैं इसके ऊपर डाल दूँगी चावलों के ऊपर ताकि इनका टेस्ट और ज़्यादा हो जाए। और अब मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी। तो देखें, तैयार है मज़ेदार से गुड़ वाले चावल। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही जूसी। आप लोग ज़रूर रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा इस रेसिपी को। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।